आज इस क्लास में हम देखेंगे आपके मैकेनिकल वेंटिलेटर के बारे में। एग्जाम में जो भी मैकेनिकल वेंटिलेशन है उससे बहुत बार क्वेश्चन आया हुआ है। मैकेनिकल वेंटिलेटर मशीन से भी पूछा गया है। कोई इसके कॉम्प्लिकेशन है, प्रोसीजर है, इसमें कैसे ये काम करती है, हर एक जगह से क्वेश्चन है वो आया हुआ है। तो ये क्लास आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी। इससे पहले हमने ट्रेकियोस्टोमी, आपका एंडोट्रेकियल इंट्यूबेशन और ऑक्सीजन थेरेपी पे बात कर लिए हैं। ये आपका मैकेनिकल वेंटिलेशन है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो बेटा ये क्लास आपको ज़रूर देखना है। यहाँ पे अगर आपका मैकेनिकल वेंटिलेशन से रिगार्डिंग कोई भी डाउट है, हर एक डाउट है वो क्लियर हो जाएगा। चलिए क्लास को अपन शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं बात करता हूँ आपका जो भी इंट्रोडक्शन है कि मैकेनिकल वेंटिलेटर है ये है क्या। बेटा जो भी आपका मैकेनिकल वेंटिलेटर है एक लाइफ सेविंग मशीन है, लाइफ सेविंग डिवाइस है जो मदद करता है पेशेंट को किसमें, सांस लेने में। जब कोई पेशेंट खुद से सांस नहीं ले सकता, अगर यूँ समझिए कि एक पेशेंट है वो खुद से सांस नहीं ले पा रहा, तो उसको हम किस पे लेते हैं, आपके वेंटिलेटर पे लेते हैं। तो वेंटिलेटर क्या करता है, ऑक्सीजन देता है और CO2 को बाहर निकालता है। ठीक है, तो मतलब सांस लेने में वो क्या करवा रहा है, मदद करवा रहा है। ठीक है, जब पेशेंट खुद सांस लेने में सक्षम नहीं है, अपने आप से सांस नहीं ले पा रहा, तब हम किसका यूज करते हैं, मैकेनिकल वेंटिलेटर का यूज करते हैं। ठीक है, और यहाँ पे ये क्या करता है, ऑक्सीजन को डिलीवर करता है और कार्बन डाइऑक्साइड को रिमूव करने का काम करता है बेटा। ठीक है, चलिए आगे अपन बढ़ते हैं। नेक्स्ट मैं बात करता हूं कि पर्पज, अरे उद्देश्य क्या है, क्यों आपको मैकेनिकल वेंटिलेशन की जरूरत पड़ रही है। तो क्यों पड़ेगी भाई, देखिए सपोर्ट ब्रीथिंग, मैंने बोला कि अगर जिसको सांस लेने में दिक्कत आ रही है, जो अपने आप से सांस नहीं ले पा रहा, उसको सांस हम किससे दिलाएंगे भाई, मैकेनिकल वेंटिलेशन से। रेस्ट द रेस्पिरेटरी मसल्स, कई बार रेस्पिरेटरी मसल्स तो वो क्या हो जाती है बेटा, वो क्या हो जाती है उनमें अगर कोई भी ट्रॉमेटिक कंडीशन हुई है, ठीक है, और वो अब एफर्ट नहीं लगा पा रही, सांस लेने में दिक्कत हो रही है, ठीक है, रेस्पिरेटरी मसल्स फेल्यूर देखने को मिल रहा है, तो उस वाली कंडीशन में भी मैकेनिकल वेंटिलेशन काम में लेते हैं। ऑक्सीजन को डिलीवर करने के लिए, ठीक है, कंट्रोल्ड अमाउंट में ऑक्सीजन डिलीवर करने के लिए अपन क्या काम में लेते हैं, वेंटिलेटर। कार्बन डाइऑक्साइड को रिमूव करने के लिए, बॉडी के अंदर क्या हो रही है, CO2 ज़्यादा बढ़ रही है, तो उसको रिमूव करने के लिए, ठीक है, हम क्या काम में लेते हैं, वेंटिलेटर। मेंटेन एयरवे, अरे एयरवे को मेंटेन करने के लिए इसमें क्या होता है बेटा, पॉजिटिव प्रेशर होता है। ठीक है, तो एयरवे को जो भी आपका मेंटेन करने के लिए हम क्या काम में लेते हैं, आपका मैकेनिकल वेंटिलेशन। सर्जरी के दौरान भी अपन क्या काम में लेते हैं, एनेस्थेसिया देते हैं, तो ये मदद करवाता है किसमें, आपके ब्रीथिंग में। ठीक है, तो ये क्या है भाई, इसके पर्पज है, उद्देश्य है। ठीक है, चलिए ऑब्जेक्टिव है। नेक्स्ट इंडिकेशन, कौन कौन सी कंडीशन में जरूरत पड़ेगी, कौन कौन सी कंडीशन में जरूरत पड़ सकती है। कोई बीमारी हो गई, कोई ट्रॉमा वाली कंडीशन हो गई, ठीक है, रेस्पिरेटरी फेल्यूर हो गया, जैसे ARDS एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम है, COPD वाला पेशेंट है, न्यूमोनिया वाले पेशेंट है, एपनिया, ठीक है, सांस लेने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही है, जैसे इसके लिए अपन मोस्ट ऑफ क्या काम में लेते हैं, CPAP काम में लेते हैं। ठीक है, सीवियर ट्रॉमा वाली कंडीशन हो गई, कार्डियक अरेस्ट हो गया, न्यूरोमस्कुलर डिजीज, जैसे मैंने आपको बहुत बार बताया, अगर किसी को गुलेनबर्ग डिजीज हो गई, माइस्थेनिया ग्रेविस हो गया, तो क्या होता है बेटा, जो भी आपकी रेस्पिरेटरी मसल्स है वो क्या हो जाती है, कमजोर हो जाती है, और वहां पे क्या होता है, रेस्पिरेटरी फेल्यूर है वो देखने को मिलता है। शॉक, सीवियर हाइपोटेंशन हो गई, और मेजर सर्जरी के दौरान अगर जनरल एनेस्थेसिया देते हैं उस टाइम पे भी अपन क्या काम में लेते हैं, मैकेनिकल वेंटिलेटर। तो ऐसी वाली कंडीशन में क्या काम में लिया जाता है, आपका मैकेनिकल वेंटिलेटर काम में लेते हैं। चलिए नेक्स्ट मैं बात करूं टाइप ऑफ मैकेनिकल वेंटिलेटर। तो मैकेनिकल वेंटिलेटर है ये दो टाइप का होता है। एक तो होता है इन्वेजिव, जो शरीर के अंदर डाल के जिसको आप क्या करते हो, वेंटिलेशन देते हो। एक होता है आपका बाहर से वेंटिलेशन देना, ठीक है, बाहर से जो वेंटिलेशन देंगे उसको अपन क्या बोलते हैं, नॉन इन्वेजिव। तो देखिए भाई, सबसे पहले मैं बात करूं इन्वेजिव, एक ट्यूब इंसर्ट करवाते हैं, जैसे ET ट्यूब हो गई, ट्रेकियोस्टोमी ट्यूब हो गई, उसके साथ में अपन क्या जोड़ते हैं, वेंटिलेटर। ठीक है, या तो ET ट्यूब माउथ से, मेरे मुंह से डाल रहे हो ट्यूब, ठीक है, या फिर गले से यहाँ पे क्या लगाया, इंसिजन लगाया और यहाँ से ट्यूब डाल दी, जिसको अपन बोलेंगे ट्रेकियोस्टोमी ट्यूब। अगर इन दोनों ट्यूब से आप वेंटिलेटर कनेक्ट करके ऑक्सीजन दे रहे हो, CO2 बाहर निकाल रहे हो, वेंटिलेशन हो रहा है, इसको अपन बोलेंगे क्या, इन्वेजिव। अगर बाहर से, नॉन इन्वेजिव मतलब शरीर के अंदर कुछ डाले बिना, बाहर से आपने एक टाइट फिटिंग फेस मास्क काम में लिया, उससे आपका वेंटिलेशन दे रहे हो,
जैसे बाईपेप मास्क हो गया, सीपेप मास्क हो गया, ठीक है, और यहाँ पे अंदर ट्यूब इंसर्ट करवाने की जरूरत नहीं पड़ती, उसको अपने बोलते हैं नॉन इन्वेजिव, मतलब बॉडी के अंदर कुछ भी इंसर्ट नहीं करवा रहे। तो ये देख सकते हो, ये वाला, ये कौन सा है भाई, ये है आपका इन्वेजिव, क्योंकि यहाँ पे क्या काम में ले रहे हैं बेटा, ईटी ट्यूब, ठीक है। यहाँ पे देखिए एंडोट्रेकियल ट्यूब, यहाँ से माउथ से ट्यूब डाल दिया आपने, ये क्या है, ईटी ट्यूब, जिसको अपन बोलेंगे इन्वेजिव। और यहाँ पे देखिए बाहर मास्क लगा रखा है, या तो बाईपेप है या फिर सीपेप मास्क है, वो टाइट सा यहाँ पे लगा देते हैं, ठीक है। अंदर मुंह के अंदर या नाक के अंदर या फिर गले के अंदर तो कुछ नहीं लगा रहे ना, सिर्फ बाहर से लगा रहे हो। ये क्या है बेटा, ये है आपका नॉन इन्वेजिव। ये क्या है, नॉन इन्वेजिव, ठीक है, नॉन इन्वेजिव वेंटिलेशन। आई होप दोनों में फर्क है वो आपको पता चल गया होगा। चलिए नेक्स्ट में बात करता हूं आपका मोड ऑफ वेंटिलेशन। मैकेनिकल वेंटिलेशन से कई बार बहुत से बच्चे बोलते हैं कि सर हमें मोड ही नहीं समझ में आता कि एसी क्या होता है, सीएमवी क्या होता है, एसआईएमवी क्या होता है। तो बेटा आज हम उस पर बात करेंगे। देखिए सीएमवी क्या होता है, सीएमवी का मतलब क्या होता है बेटा, कंट्रोल्ड मैंडेटरी वेंटिलेशन। सीएमवी का मतलब क्या होता है बेटा, कंट्रोल्ड मैंडेटरी वेंटिलेशन। मैंडेटरी, यहां पे आपका पेशेंट है वो सांस नहीं ले पा रहा, तो आपका वेंटिलेटर क्या करता है, सभी ब्रीथ, ठीक है। यहाँ पे पेशेंट सांस नहीं ले पा रहा तो वेंटिलेटर काम करेगा। कौन काम करेगा, सिर्फ वेंटिलेटर काम करेगा। द वेंटिलेटर गिव्स ऑल द ब्रीथ, द पेशेंट डज नॉट ब्रीथ एट ऑल। जब आपका पेशेंट खुद से सांस नहीं ले पाता, पूरा काम सिर्फ वेंटिलेटर करेगा। तो कौन सा मोड ऑन करेंगे, कौन सा मोड पे है पेशेंट, सीएमवी। किस पे है, कंट्रोल्ड मैंडेटरी वेंटिलेशन। देखिए जब आपका क्लाइंट फुली सेडेटेड हो, पैरालाइज हो या फिर अनकॉन्शियस हो, पेशेंट को पता ही नहीं भगवान भरोसे है, या तो पैरालाइसिस है या फिर सेडेशन के अंदर है या फिर अनकॉन्शियस है, सांस नहीं ले रहा, वेंटिलेटर की उसको सांस करवा रहा है। कौन सा मोड है बेटा, सीएमवी, कंट्रोल्ड मैंडेटरी वेंटिलेशन। नेक्स्ट पे आते हैं अपन एसी, असिस्ट। असिस्ट, पेशेंट सांस ले रहा है उसको असिस्ट करवा रहा है, ठीक है। अगर पेशेंट सांस लेगा तो उसको असिस्ट करवाएगा। वेंटिलेटर क्या कर रहा है बेटा, असिस्ट करवा रहा है। अगर मैं सांस ले रहा हूं मेरे को असिस्ट करवाएगा, मदद करवाएगा सांस लेने में। द पेशेंट स्टार्ट्स एंड आल्सो गिव बैकअप ब्रीथ, अगर उसको जरूरत होगी, ठीक है। हर एक ब्रीथ पे सपोर्ट किया जाता है, अगर पेशेंट अफोर्ड करेगा या नहीं करेगा, ठीक है। अगर खुद पेशेंट प्रयास करता है, अगर नहीं भी करेगा तब भी उसको क्या हो रहा है, एक सपोर्ट मिल रहा है, ठीक है। इसको अपन बोलेंगे एसी, असिस्ट कंट्रोल मोड। एक होता है एसआईएमवी, जिसको अपन बोलते हैं सिंक्रोनाइज्ड इंटरमिटेंट मैंडेटरी वेंटिलेशन। अब आपका पेशेंट खुद ही सही होना चाहता है, उसको हम एसआईएमपी मोड पे लेंगे। मतलब गिव मैंडेटरी ब्रीथ एज सेट इंटरवल बट आल्सो अलाउज द पेशेंट टू टेक एक्स्ट्रा ब्रीथ ऑन देयर ओन। आपने एसआईएमवी मोड पे रख दिया, ये आपके जो भी पेशेंट है उसको रेगुलर मोड पे उसको क्या देता रहेगा, सांस देता रहेगा। लेकिन जब पेशेंट खुद से भी सांस लेगा तो उसको भी सांस लेने में मदद करेगा कि हाँ आप भी सांस लीजिए, ठीक है, आप सांस लीजिए। अगर आप सांस नहीं ले पाओगे तब मैं काम करूंगा। वो कौन सा है आपका, एसआईएमवी मोड, ठीक है। पेशेंट अगर सांस लेना चाहता है तो पेशेंट सांस ले सकता है, ठीक है। अगर पेशेंट सांस नहीं लेगा उसके बाद में ये उसमें मदद करता है। कौन सा मोड है बेटा, एसआईएमवी मोड, ठीक है। हेल्प्स ड्यूरिंग वीनिंग द फ्रॉम द वेंटिलेटर। वीनिंग का मतलब क्या होता है, अगर वेंटिलेटर के लिए कोई टर्म काम में ले रहा है, वीनिंग मतलब कोई पेशेंट है वो किस पे, वेंटिलेटर पे। अब वो वेंटिलेटर पे मतलब वो खुद से सांस नहीं ले पा रहा था, लेकिन अब वो धीरे धीरे खुद से सांस लेने लगा है, तो उसको अपन बोलते हैं वीनिंग। मतलब वो वेंटिलेटर की उसको अभी जरूरत नहीं पड़ेगी, उसको अपन बोलते हैं वीनिंग, ठीक है। चलिए आगे कुछ मोड और हैं, उनको भी बता देते हैं। सीपेप, सीपेप का मतलब क्या है बेटा, कंटिन्यूस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर। कंटिन्यूस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर, ये किस काम में लेते हैं, ये क्या कहता है, कीप एयरवे ओपन विद कांस्टेंट प्रेशर यूज्ड इन स्लीप अपनिया। मतलब कई बार क्या होता है कि आपने स्लीप अपनिया वाला देखा होगा, अचानक से रुक जाती है सांस। ये क्या करता है बेटा, कंटिन्यू प्रेशर डालता है, कंटिन्यू प्रेशर कांस्टेंट, ठीक है, एक कंटिन्यू कांस्टेंट प्रेशर बनाए रखता है, ठीक है। तो उसके कारण से क्या होता है, जो भी एयरवे वो क्या रहता है बेटा, ओपन रहता है,
जैसे स्लीप अपने वाले केस में अपन काम में लेते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट में बात करता हूँ बाई पेप। बाई मतलब होता है दो। देखिए बाई लेवल पॉजिटिव एयरवे प्रेशर क्या है, बाई लेवल मतलब दो लेवल पे काम करता है। सांस लेंगे उस टाइम पे प्रेशर ज्यादा रहेगा, सांस छोड़ेंगे उस टाइम पे प्रेशर कम हो जाएगा। ठीक है, ये दो लेवल पे काम करेगा, दो लेवल पे प्रेशर पे काम करेगा। हाई प्रेशर रहेगा कब, इनहेलेशन के समय, जब सांस लेंगे तब उसका प्रेशर ज्यादा रहेगा, सांस छोड़ते प्रेशर इसका कम रहेगा। ठीक है, लोअर ड्यूरिंग एक्सेलेशन, समझ गए, उसको अपन बोलते हैं बाई पेप, बाई लेवल पॉजिटिव एयरवे प्रेशर। एक है आपका प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन, इसमें पेशेंट क्या करता है, सांस लेना शुरू करता है, वेंटिलेशन सपोर्ट उसको मिलता है एक्स्ट्रा प्रेशर के साथ, उसको अपन क्या बोलेंगे बेटा, उसको अपन बोलेंगे प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन। ठीक है बच्चे, चलिए नेक्स्ट में बात करता हूं कुछ वेंटिलेटर सेटिंग के बारे में, जिसमें आपको पूछ सकता है क्या, टाइडल वॉल्यूम से एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि वेंटिलेटर पे पेशेंट है, कितनी है आपके एमएल, आपको जो भी आपको क्या देनी पड़ती है, जो भी उसकी वॉल्यूम रहेगी कितनी रहेगी, FiO2 क्या है, पीप क्या है, इससे भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछते हैं। तो देखिए टाइडल वॉल्यूम नॉर्मल, अगर एक पेशेंट मतलब कोई भी वेंटिलेटर पे नहीं है, अगर मैं यहाँ पे खड़ा हूँ, मेरी नॉर्मल टाइडल वॉल्यूम कितनी होती है, 500 ml। ठीक है, अगर मैं बात कहूं अगर किस पे, वेंटी पे, अमाउंट ऑफ एयर डिलीवर्ड विद ईच ब्रीथ, हर एक सांस के साथ में जो भी आपकी एयर वो अमाउंट जो डिलीवर की जा रही है उसको अपन क्या बोलते हैं, टाइडल वॉल्यूम। नॉर्मल कितनी होती है बेटा, 6 to 8 ml पर केजी, कितनी होती है, 6 to 8 ml पर केजी। ठीक है, रेस्पिरेटरी रेट, नंबर ऑफ ब्रीथ पर मिनट, सेट बाई मशीन, मशीन के द्वारा सेट की जाती है कि कितनी ब्रीथ है वो पर मिनट चलेगी। अब एग्जाम से इनसे क्वेश्चन आया हुआ है, FiO2, फ्रैक्शन ऑफ इंस्पायर्ड ऑक्सीजन। ठीक है, फ्रैक्शन ऑफ इंस्पायर्ड ऑक्सीजन ये किस में होता है बेटा, परसेंटेज में होती है। ठीक है, नॉर्मली रूम एयर पे कितनी दी जाती है, 21%, और FiO2 वेंटिलेटर से हम 21% से लेके 100% तक दे सकते हैं। ठीक है, चलिए पीप, एग्जाम में कई बार क्वेश्चन आया है, पॉजिटिव एंड एक्सपायरेटरी प्रेशर। जैसे ये क्या है बेटा, ये आपकी क्या होती है, ये आपकी क्या होती है बेटा, एल्वियोलाई होती है। तो ये एल्वियोलाई एक्सेल, देखिए सांस तो ले लिया, फूल गई, सांस छोड़ते वक्त पिचक ना जाए। ठीक है, सांस छोड़ते वक्त पिचक ना जाए, तो पिचकने से रोकने के लिए यहाँ पे कौन मदद करता है, पीप, पॉजिटिव एंड एक्सपायरेटरी प्रेशर। ठीक है, ये एल्वियोलाई को खोल कर रखता है, एल एक्सेलेशन करते हैं उस टाइम पे कोलेप्स होने से, पिचकने से बचाता है। कौन बचाता है भाई, पीप बचाता है। ठीक है, FiO2 और पीप, समझ गए बच्चे। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये आपको जो मशीन दिखाई दे रही होगी ये क्या है बेटा, मैकेनिकल वेंटिलेशन। ठीक है, मैकेनिकल वेंटिलेटर मशीन है, इससे अपन वेंटिलेशन करवाते हैं। जैसे आप देख सकते हो ये यहाँ पे आपका LCD पैनल है, बाकी के यहाँ पे आपको बटन दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे ह्यूमिडिफायर है, ह्यूमिडिफायर का यूज क्यों करते हैं, ऑक्सीजन आपकी क्या है बेटा, ड्राई गैस है, अगर आप हाई प्रेशर में ऑक्सीजन देते रहोगे बेटा नुकसान कर देगी, बेरोट्रोमा भी कर सकती है, वॉल्यूम ट्रोमा भी कर सकती है। ठीक है, तो ह्यूमिडिफायर वो काम में ले सकते हैं। फिल्टर होता है, एक HME फिल्टर होता है, वो काम में लिया जाता है। ठीक है, पावर स्विच होता है। ठीक है, और यहाँ पे ट्यूबिंग होता है, वेंटिलेटर सर्किट होते हैं, ये वाले आपको दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, तो ये क्या है, एक आपको वेंटिलेटर मशीन। अब वेंटिलेटर मशीन काम कैसे करती है बेटा, उसके बारे में दिखाता हूँ। देखिए, ये देखिए आपको दिख रहा है वेंटिलेटर मशीन काम कैसे करते हैं। जो रेड कलर जा रहा है ना, ये क्या है, एक्सपायरेशन है। इंस्पायरेशन कौन सा है, ग्रीन वाला। ठीक है, तो देखिए इंस्पायरेशन में ग्रीन वाला यहां से जो जा रहा है, देखिए यहां से अभी जो गैस निकली यहां से फिर क्या होगी बेटा, ह्यूमिडिफाई होगी, ह्यूमिडिफाई होगी आपके पेशेंट तक जाएगी, और जब पेशेंट सांस छोड़ेगा, सांस छोड़ते ही इधर से वापस आ जाएगी। आपका मैकेनिकल वेंटिलेटर मशीन क्या कर रहा है, ऑक्सीजन देने का काम करता है और कार्बन डाइऑक्साइड को रिमूव करने का काम कर रहा है। दोनों काम हो रहा है ना, यहां से जा रहा है ऑक्सीजन दे रहा है, ऑक्सीजन ह्यूमिडिफाई होके जा रही है। कैसे जा रही है, ह्यूमिडिफाई होके, और आपकी रिमूव क्या हो रही है, बॉडी से क्या निकल रही है, कार्बन डाइऑक्साइड है, उसको बाहर लेके आ रहा है। ठीक है, देखा होगा ना, सर्किट, दो सर्किट निकलती रहती है। चलिए बेटा आगे बढ़ते हैं। प्रेशर अलार्म। ठीक है, आपने अलार्म देखा होगा,
मैकेनिकल वेंटिलेटर जो भी मशीन है उसमें अलार्म होते हैं। जब हाई प्रेशर अलार्म कौन सी वाली कंडीशन में, जब आपकी ईटी ट्यूब के अंदर कोई भी ईटी ट्यूब है वो क्या हो जाए बेटा, चोक हो जाए। ईटी ट्यूब के अंदर म्यूकस आ गया, कफ आ गया, या पेशेंट ने ईटी ट्यूब को बाइट कर लिया, या ईटी ट्यूब आपकी मुड़ गई। किंक मतलब क्या होता है बेटा, मुड़ जाना। ये समझिए कि ये आपकी क्या है, ईटी ट्यूब है। या तो क्या होगी, आपके पेशेंट ने इसको काट लिया, ठीक है, दांतों से दबा दिया, या फिर आपके इस ट्यूब के अंदर क्या आ गया बेटा, म्यूकस भर गया, ठीक है, या फिर आपकी ट्यूब है वो मुड़ गई, किंक हो गई मतलब मुड़ गई, ठीक है। तो आपके जो भी वेंटिलेटर मशीन में हाई प्रेशर अलार्म है वो देखने को मिलेगा। क्या देखने को मिलेगा, हाई प्रेशर अलार्म। एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है, हाई प्रेशर अलार्म कौन सी कंडीशन में बज सकता है, जब आपकी ट्यूब के अंदर कोई भी क्या हो गया, म्यूकस है, कफ है वो भर गया, अगर आपकी ट्यूब मुड़ गई है, पेशेंट ने दांतों से बाइट कर दिया है, उस वाली कंडीशन में हाई प्रेशर अलार्म बजता है। लो प्रेशर अलार्म कब बजेगा बेटा, जब ट्यूब है वो डिस्कनेक्ट हो जाती है, या फिर एयर लीक हो रहा है, ठीक है, ट्यूब डिस्कनेक्ट हो गई, एयर लीक हो रहा है, ठीक है, पेशेंट ने बाहर निकाल ली, तब आपका लो प्रेशर अलार्म बजेगा। अपनिया अलार्म, नो स्पॉन्टेनियस ब्रीथ, ठीक है, जब देखने को मिल रहा है कि कोई भी पेशेंट अपने आप में कोई भी सांस लेने में कोई भी काम नहीं कर रहा, पेशेंट सांस लेने की कोशिश ही नहीं कर रहा, ठीक है, क्या बजेगा आपका, अपनी अलार्म बजेगा। नर्सिंग टिप बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जब भी कभी भी वेंटिलेटर अलार्म बजे, सबसे पहले आप वेंटिलेटर मशीन देखोगे या फिर पेशेंट को, सबसे पहले पेशेंट को देखना भाई, सबसे पहले किसको चेक करना है, आपके पेशेंट को चेक करना है, उसके बाद में मशीन आती है ना। आदमी जरूरी है, मशीन बाद में देखना जरूरी है बेटा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपन बात करते हैं, क्या नर्सिंग केयर देंगे। अगर एक पेशेंट वेंटिलेटर पे है तो क्या नर्सिंग केयर देंगे। फ्रीक्वेंट रेस्पिरेटरी असेसमेंट, आपको रेस्पिरेटरी असेसमेंट करना है, रेट देखनी है रेस्पिरेटरी की, ब्रीथ साउंड देखना है, SpO2 देखना है कि कितना आ रहा है, ABG देखना है बेटा, ब्लड के अंदर ऑक्सीजन और CO2 का लेवल है, उसको देखने के लिए अपन क्या करवाते हैं, आर्टेरियल ब्लड गैस एनालिसिस करवाते हैं। बेस्ट मेथड है, कोई भी पूछे कि ब्लड के अंदर ऑक्सीजन है तो उसको, या फिर CO2 है, दोनों को डिटेक्ट करने के लिए बेस्ट मेथड क्या है, आर्टेरियल ब्लड गैस एनालिसिस। नेक्स्ट मैं बात करूं पोजीशनिंग, कौन सी, अगर एक वेंटिलेटर वाला पेशेंट है, हमेशा उसका हेड ऑफ बेड एलिवेटेड करना, कितना, 30 से 45 डिग्री। एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है, क्यों, टू प्रिवेंट एस्पायरेशन को रोकने के लिए, और आपके वेब को भी रोकने के लिए, वेंटिलेटर एसोसिएटेड न्यूमोनिया को भी रोकने के लिए, ठीक है। ओरल केयर देनी है 2 से 4 घंटों में, ये 2 से 4 घंटों में आपकी इंटरमीडिएट केयर चलती है, ठीक है। आपने क्लोरहेक्सिडिन का जो भी स्वाब है या फिर नॉर्मल सलाइन का जो भी स्वाब है उसको डिप किया और उसका हल्का सा स्क्वीज किया, ठीक है, फिर आप अपने क्लाइंट का जो भी आपकी टंग है, लिप्स है, उसको आप अच्छे से क्लीन कर सकते हो, ठीक है। इस क्यों करते हैं बेटा, वेब को प्रिवेंट करने के लिए, वेंटिलेटर एसोसिएटेड न्यूमोनिया को प्रिवेंट करने के लिए। सक्शनिंग करते हैं, सक्शनिंग का टाइम पीरियड हमेशा कितना होता है बेटा, 10 सेकंड से ज्यादा नहीं करनी है। सक्शनिंग हमेशा रोटेशन मैनर में बाहर की तरफ करनी है, ठीक है। चेक ट्यूब प्लेसमेंट, ठीक है, जो भी ट्यूब है उसका प्लेसमेंट भी चेक करना है। अलार्म अगर बजे तो आपको देखते रहना है, पेशेंट को जरूर देखना है, मशीन बाद में देखना। सेडेशन वेकेशन पे भी देखते हैं, प्रोवाइड सेडेशन, अगर जब क्या है सेडेशन की जरूरत हो तो सेडेशन देना है, या फिर सेडेशन वेकेशन भी करती है नर्स। प्रिवेंट प्रेशर अल्सर एंड मेंटेन स्किन इंटेग्रिटी, मोस्ट ऑफ जो भी पेशेंट आपके वेंटिलेटर पे होते हैं वो सेडेशन में भी होते हैं, ठीक है, लंबे समय पे एक ही पोजीशन में रहते हैं, तो अगर पोजीशन लंबे समय तक पोजीशन रही तब क्या हो सकता है बेटा, बेड शोर हो सकता है। तो ठीक है, एवरी 2 आवर में क्या करना बेटा, पोजीशन को चेंज करना है, पोजीशन चेंज कीजिए, हर 2 घंटे में आपको क्या करना है, पेशेंट की पोजीशन चेंज करनी है। इमोशनल सपोर्ट देना है, ठीक है, किसको, आपके पेशेंट को और पेशेंट की फैमिली को, ये आपका एज ए नर्सिंग ऑफिसर आपका दायित्व है। नेक्स्ट अपन बात कर सकते हैं मैकेनिकल वेंटिलेशन, ठीक है, जो भी मैकेनिकल वेंटिलेटर है उसका कॉम्प्लिकेशन क्या हो सकता है बेटा, वेप हो सकता है, इन्फेक्शन हो सकता है, किसके कारण से, आपके वेंटिलेटर के कारण से। अगर पेशेंट लंबे समय तक किस पे, वेंटिलेटर पे, तो इन्फेक्शन हो सकता है, ठीक है। बेरोट्रोमा मैंने बताया था, आपका जो भी आपने प्रेशर बहुत ज्यादा रख लिया,
लंग डैमेज हो सकते हैं, बहुत ज्यादा प्रेशर से क्या हो सकता है, लंग डैमेज हो सकते हैं, जिसको अपन बोलेंगे बेरोट्रोमा। वॉल्यूम ट्रोमा क्या होता है बेटा, आपका जो भी वॉल्यूम है वो ज्यादा हो गया, ठीक है, वॉल्यूम बहुत ज्यादा हो गया जिससे लंग इंजरी हो सकती है। ऑक्सीजन टॉक्सिसिटी, बहुत ज्यादा ऑक्सीजन भी लंग को डैमेज कर सकती है बेटा, ठीक है। क्या हो सकता है, और कौन सा इम्बैलेंस होता है, रेस्पिरेटरी एल्कलोसिस। हाइपोटेंशन देखने को मिलेगा, पॉजिटिव प्रेशर है वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा वेनस रिटर्न में। ट्रेकियल इंजरी हो सकती है, और साइकोलॉजिकल इश्यूज जो किस पे होते हैं, वेंटिलेटर पे होते हैं ना बेटा, उनमें अलग ही एंजाइटी है, फियर होता है, डिलीरियम होने लगता है आईसीयू सेटिंग में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपन बात करते हैं आपकी वीनिंग की। वीनिंग फ्रॉम वेंटिलेटर, जब आपका जो भी पेशेंट है वो वेंटिलेटर से आपके नॉर्मल रूम एयर पे आने लगता है, ठीक है, अपने आप में एफर्ट दिखाता है कि उसको अभी वेंटिलेटर की जरूरत नहीं है, वो अपने आप में भी सांस ले सकता है, उसको अपन क्या बोलते हैं, विनिंग। विनिंग क्या है, कैसी प्रोसेस है, रिड्यूसिंग वेंटिलेटर सपोर्ट व्हेन द पेशेंट इज रेडी टू ब्रीथ इंडिपेंडेंटली। जब पेशेंट अपने आप में सांस लेने में क्या हो जाए, सक्षम हो जाए, उसको अपन बोलते हैं विनिंग, कि हाँ अब इसको वेंटिलेटर की जरूरत नहीं है, ये खुद से सांस वो ले सकता है। विनिंग का क्राइटेरिया क्या होगा भाई, पेशेंट के जो भी वाइटल साइन है वो क्या होने चाहिए, स्टेबल होने चाहिए, आर्टेरियल ब्लड गैस एनालिसिस इंप्रूव्ड होना चाहिए, सही होना चाहिए, गुड कफिंग और गैग रिफ्लेक्स हो, और पेशेंट क्या हो, कॉन्शियस हो और कोऑपरेटिव हो, ठीक है। अगर ये सब क्राइटेरिया वो पूरा कर रहा है, इसका मतलब आपका जो भी क्लाइंट है हम उसको एक्सट्यूबेट कर सकते हैं, उसको अपने नॉर्मल रूम एयर पे रख सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट में बात करूं, एग्जाम में क्वेश्चन कहां से बन सकता है, तो उसके लिए मैंने बनाए हैं एफएक्यूज। मैकेनिकल वेंटिलेटर क्यों काम में लेते हैं, ये सपोर्ट करता है स्पॉन्टेनियस ब्रीथिंग। जब एक पेशेंट अपने आप से सांस लेने में उसको दिक्कत आती है, अपने आप से सांस नहीं ले सकता, तब हम किसको काम में लेते हैं, आपके वेंटिलेटर को। FiO2 क्या होती है बेटा, फ्रैक्शन इंस्पायर्ड ऑक्सीजन, ठीक है। तो ये क्या करवाता है, ऑक्सीजन प्रोवाइड करवाता है 21 से लेके 100% तक। पीप क्या होता है बेटा, पॉजिटिव एंड एक्सपायरेटरी प्रेशर होता है, जो एल्वियोलाई को चिपकने से, ठीक है, एक्सपायरेशन एक्सहेलेशन के टाइम पे चिपकने से या पिचकने से रोकता है, उनको क्या करके रखता है, ओपन करके रखता है। हाई पीप, अगर पीप ज्यादा रही तो क्या हो सकता है बेटा, बेरोट्रोमा हो सकता है, और क्या हो सकता है, हाइपोटेंशन। SIMV, जब भी आपका SIMV मोड क्या करता है, पेशेंट को सांस लेने में क्या करता है बेटा, मदद करता है। जब पेशेंट खुद से सांस लेने लग जाए तो उसको अलाउ करता है कि हाँ भाई तुम सांस ले लो, मैं रुक जाता हूँ। असिस्ट कंट्रोल में क्या होता है, जब पेशेंट सांस लेता है तो उसको पीछे से सपोर्ट मिलता है कि हाँ सांस लेते रहो, मैं भी तुम्हारे साथ हूँ, ठीक है। SIMV में क्या होता है कि पेशेंट सांस लेता है तो वेंटिलेटर रुक जाता है कि हाँ भाई तुम सांस ले लो। असिस्ट में क्या होता है कि हाँ सांस लेते रहो, मैं भी तुम्हारी मदद कर रहा हूं, और तुम भी अगर कर सकते हो तो कर लो, वरना मेरा तो काम है ही, ठीक है। CPAP बाईपेप, ये क्या है, नॉन इन्वेजिव वेंटिलेशन की मेथड है। टाइडल वॉल्यूम एयर डिलीवर करती है कितनी, 6 to 8 ml पर kg के हिसाब से। मिनट वेंटिलेशन, टाइडल वॉल्यूम को हम रेस्पिरेटर से अगर गुणा करें तो क्या आएगी आपकी, मिनट वेंटिलेशन। अगर एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए तो कोई गलत ना करेगा, रेस्पिरेशन रेट और टाइडल वॉल्यूम को अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आती है आपकी, मिनट वेंटिलेशन। चलिए नेक्स्ट, लो प्रेशर अलार्म कब बजेगा भाई, जब आपका डिस्कनेक्शन हो जाएगा और लीक हो रही है, एयर लीक हो रही है, तब क्या बजेगा आपका, लो प्रेशर अलार्म। हाई प्रेशर अलार्म मतलब ट्यूब क्या होगी, ट्यूब मुड़ गई, ट्यूब अगर आपकी पेशेंट ने अपने दांतों से चबा ली, या ट्यूब के अंदर क्या आ गया बेटा, कोई भी ब्लॉकेज आ गया, उस वाली कंडीशन में ET ट्यूब इंश्योर करे कि एयरवे पेटेंसी की वेंटिलेशन के समय आपकी ET ट्यूब है वो क्या रहे, क्लीन रहे। ट्यूब का प्लेसमेंट देखिए ब्रीथिंग साउंड से, और कंफर्म किससे करेंगे, चेस्ट एक्सरे से। सेमी फाउलर पोजीशन अपन रखते हैं अगर पेशेंट किस पे है, आपका वेंटिलेटर पे, एस्पायरेशन को रोकना है। विनिंग क्या है, जब पेशेंट आपका वेंटिलेटर सपोर्ट से हटने लगता है, ठीक है, वो अपने आप में सांस लेने में सक्षम होने लगता है, उसको अपन बोलते हैं विनिंग। सक्शनिंग क्यों करते हैं, सिक्रेशंस को रिमूव करने के लिए सक्शनिंग की जाती है। वेप को प्रिवेंशन करने के लिए ओरल केयर दी जाती है बेटा, ठीक है। और ABG मॉनिटरिंग करते हैं वेंटिलेशन सेटिंग के लिए। नर्स मॉनिटर करती है वाइटल साइन, अलार्म और ऑक्सीजनेशन को रेगुलरली। अगर पेशेंट किस पे है, आपका किस पे है, मैकेनिकल वेंटिलेटर पे है।
तो बेटा ये है आपका मैकेनिकल वेंटिलेटर के बारे में। हमने आपकी ट्रेकियोस्टोमी, हमने आपका एंडोट्रेकियल इंट्यूबेशन, ऑक्सीजन थेरेपी की मेथड, आपका मैकेनिकल वेंटिलेशन और सक्शनिंग है, इसके बारे में पढ़ाई कर ली है। आपका जो भी अगर रेस्पिरेटरी से संबंधित अगर जो भी फंडामेंटल का चैप्टर है सभी अपने आप ही ख़त्म हो गए हैं। ठीक है, आई होप आपको ये क्लास भी पसंद आई होगी। अगर आपको इसी क्लास की या मतलब आपके सभी चैप्टर चाहिए तो आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए। हमारी एप्लीकेशन का नाम है ओम नर्सिंग एकेडमी। गूगल प्ले स्टोर पे जाइए, एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए और आप अपने हिसाब से जो भी कोर्स है वो चूज़ कर सकते हो। मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप ऑल इन वन कोर्स है वो जिसको ज़रूर ज्वाइन कीजिए। वहाँ पर आपको ऐसे ही दमदार कंटेंट है वो आपको देखने को मिलेगा। फिलहाल के लिए इतना ही। ओम नर्सिंग एकेडमी के साथ जुड़ने के लिए आप सभी का तहे दिल से शुक्रिया। थैंक यू एवरीवन, थैंक यू सो मच।